नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम गजेंद्र है। मैं खुद डी फार्मा हूँ और आपको एक आज ख़ास चीज़ बताने वाला हूँ। जो खांसी रिलेटेड जो एलर्जिक खांसी होती है, बार बार जो खांसी होती है, लंबी चलती है, उसके लिए ये एक कफ सिरप है क्रोसिन की, हेलोन कंपनी ने निकाली है, जो ड्राई कफ के लिए बेस्ट है, सबसे अच्छी चीज़ है और आयुर्वेदिक है। सबसे बड़ी बात है आयुर्वेदिक है। और उसको आप आधा घंटा पहले, खाना खाने से पहले भी पी सकते हैं, बाद में भी पी सकते हैं, लेकिन इसके ऊपर पानी नहीं पीना है आपको आधे घंटे तक और आधे घंटे पहले तक। और 100% इसका रिजल्ट है, आपको असर गिरेगा और उसको दिन में 3 टाइम पीना चाहिए और अच्छी चीज़ें आपको असर करेगी वो।